आज हम यहाँ पे एक्टिविटी करेंगे। एनिमल वीडियो में आ रहे हो। को क्या करना है कि उस साउंड को पहचानना है और पहचान के बताना है कि ये कौन से एनिमल की या बर्ड की साउंड है। प्रिशा बैठ जाओ। आपको एनिमल का नेम बताएंगे, फिर आपको क्या करना है उसकी साउंड निकालनी है। गरिमा यहाँ आ जाओ प्रिशा। प्रिशा यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे धूप आ रही है वहाँ। मैं स्टार्ट कर रही हूँ एनिमल की साउंड। ओके, आपको सुनना है और पहचानना है। डॉगी डॉगी है। जिससे पूछूंगी और कोई नहीं बोलेगा, ठीक है? सब बच्चे बिल्ली की तरह करके जाओ। बिल्ली कैसे बोलती है? कैसे बोलती है बिल्ली? और डॉग कैसे बोलता है? और मंकी मंकी कैसे बोलता है? मंकी कैसे बोलता है? गाय कैसे बोलती है? बोल के दिखाओ। कैसे बोलती है गाय? बोल के दिखाइए। अम्मा कहती है। अम्मा नहीं कहती, माँ कहती है। माँ माँ। एलिफेंट कैसे बोलता है? बोल के दिखाओ। एलिफेंट करके दिखाइए आप। एलिफेंट की साउंड नहीं, ऐसे बोलता है। ऐसे बोलता है। एक साथ। कैसे कैसे? बहुत बढ़िया, वेरी गुड। कैसे करता है? अच्छा, बफेलो की आवाज। मंकी मंकी। बताओ क्या है ये?